तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय अगर सामने वाले पर्सन को आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल का ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आप नीचे आएँगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। तो आपका कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाता है, ठीक है ना? अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो आपका माइक्रोफ़ोन होता है छोटा-सा, उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण आवाज़ जो है सामने वाले पर्सन को नहीं जाती है। तो ध्यान रखिएगा, माइक्रोफ़ोन को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है। नहीं तो माइक्रोफ़ोन के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं, ठीक है? तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है ना? अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को आपको रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ये ऑप्शन शो होता है फैक्ट्री डेटा रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपके सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में आपको सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन का जो डेटा है ना उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, सर्विस सेंटर में चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण कॉल पे बात करते समय आवाज़ नहीं जा रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं, मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए, ठीक है?